कुलमुहदसतिं विदाउ वकुल विदातिं जलाला वकुल जलालतिं फिन्नाउ صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا سامعین محترم حاضرین محتشم اللہ الرحمن دی حمد و ستائش دے بعد امام الانبیاء
امام الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین حضور رحمت للعالمین میرے اور تواڈے قلب و جان دی بہار مکی اور مدنی سرکار جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی دی ذات اقدس روضہ اطہر اور قبر انور تے جس قدر آپ سرکار علیہ الصلات والسلام جی دے شیان شان ہن اللہ عز و جل رحمتاں برکتاں اور درود و سلام دی برکھا دا نزول فرمان سب مل کے محبت اور عقیدت دے نال کہیے آمین۔ برادران اسلام، خواتین و حضرات، انسان دی رشد و ہدایت دے واسطے رب العالمین نے قرآن پاک جیسی عظیم تابنا نعمت عظما ساڈے واسطے نازل فرمائی۔ قرآن کریم ایک ایسا مکمل ضابطہ حیات اور دستور العمل ہے کہ جو اپنے ماننے والیاں دی قدم قدم تے تربیت فرما کے دنیا دی زندگی دے وچ انہاں نو آخرت دی تیاری دی ترغیب نصیب فرماندا ہے۔ اقوام عالم دا اگر مطالعہ کیجئے تو معلوم ہوندا ہے قرآن پاک ایسا بنیادی راہ عمل ہے کہ جو قرآن پاک دے نال منسلک ہو گئے اللہ کریم دو جہان دی عزت انہاں دا مقدر فرما دیندے اور دنیا دی تاریخ اس بات دی شاہد ہے کہ جس نے اس کتاب مبارک تو اعراض کیتا ہے ایدی تعلیمات نو اپنی زندگی دے وچوں نکالے ہے پھر ذلت رسوائی اور پسپائی انہاں لوگاں دا مقدر بن جاندی ہے۔ قرآن پاک ایک ایسا دوست ہے جیڑا اپنے نال پیار کرن والیاں نو دنیا دے وچ وی عزتاں نصیب کردا ہے، قبر دے سکون دا سبب ہوندا ہے اور کل قیامت والے دن اللہ دی بارگاہ دے وچ قرآن پاک اپنے پڑھن والیاں دا سفارشی بن کے انہاں نو جنت لے کے دے گا۔ اس وقت
عالم اسلام دے اندر غم و غصہ دی جو شدید لہر اور دنیا دے تقریباً سوا ڈیڑھ ارب مسلمان دے احساسات مختلف عالم دے اندر نے کہ ایسے رواں ہفتے سویڈن دے اندر اسلام اور قرآن پاک دے دشمنان نے اپنے خوب سے بطن دا اظہار کر دیا مسلمان دی عظیم المرتبت کتاب کلام الہی قرآن مجید نو جلان دی جسارت کیتی ہے. احتجاج اپنی جگہ تے افکارات اور خیالات دا اظہار اور احساس اپنی جگہ تے سوال کہ دنیا کفر دے اے بدترین لوگ آخر قرآن پاک جسارت کیوں کر دے نے؟ اج دے پورے خطبہ جمعہ دے اندر میں انشاءاللہ الرحمن اس دعوت فکر نو اللہ دی توفیق اور اپنے بزرگ ماں باپ دیاں دعاواں دے توفیل عرض کرنا چاہاں گا کہ احتجاج اپنی جگہ تے بجا معافی تلافی دے معاملات اپنی جگہ تے مسلمانوں نو کم از کم بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ او کتاب جنہیں سانو عزت عطا کیتی اج ساڈے ہندیاں دنیا دے اندر اس قرآن پاک دی بے حرمتی کیوں ہوئے؟ جیڑی میری جاندہ نہیں اودے تو قرآن کو رکھنی ویسے ہی حماقت ہے کہ اسی قرآن پاک تو راجی والے بل کیوں تو سمجھ آئی کہ وہ زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تار کے قرآن ہو کر. مسلمانوں تسا اللہ دی اس وحی نو رب دے اس پیغام نو جدوں دا چھوڑ دیتا ہے پھر اج اونا ناہنجاراں تے غافلاں تے غاصباں تے کافراں نو اے جرت ہوئی کہ سویڈن دے اندر اور ٹھیک اس واقعے دے دو دن دے بعد پولینڈ دے اندر قرآن پاک نو جلان دی جسارت کیتی گئی ہے. حالاں قرآن میری تے تہاڈی ہدایت دا موجب اور سبب تے سر چشمہ بن کے آیا ہے. توجہ فرمانا قرآن ایسی عظیم المرتبت کتاب ہے اور قرآن پاک اللہ دا ایک ایسا عظیم احسان ہے کہ رب العالمین نے اس دے
कयाम दा इन अल्फाज नाल फरमाया अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने ए मेरे महबूब पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमा दो इन्नहाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अक्वम व युबश्शिरुल मुमिनीन الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا कुरान आलमे अरवाल में दुनिया दी हिदायत दे वास्ते ए कुरान लोगां दी रुश्दो हिदायत दे वास्ते आया और जेड़ा इस कुरान दे नाल मुनसलिक हो जाए रब्बुल आलमीन फरमा रहे ने अल्लाह उन्हूं दुनिया जहान दे अंदर इज्जत अता फरमा देंदे ने और जेड़ा आप ही अजमत वाला है और ओदी अजमत अंदाज पता की है काम से मात फरमान अल्लाह जुल जलाल फरमान देने लौ अंजलना हाजल कुरान अला जबल लरायतु खाशी अमुतसद्दी ये कुरान अगर असी पहाड़ ते उतार दे इस कुरान दी अजमत दी वजह तो अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने पहाड़ भी रेजा रेजा हो जांदे जेड़ा है ही अजमत वाला है और जेड़ा है ही मुकाम वाला मैं कुर्बान जाए कुरान पाक ने जा बजा मुकामात ते अपनी अजमत दा तस्किरा आप कुरान एदा मतलब ही है और इस वक्त तो पूरी दुनिया ते देखिए अरबों खरबों किताबा लिखिया जा चुकिया कोई एक किताब ऐसी नहीं कि जेड़ी इस तरतीब दे नाल पढ़ी जाए कीती जाए और होर ते दूर दी गल कुरान ऐसी अजमत वाली किताब है कि जेड़ी सीने दे विच हिफज करना भी सआदत मंदी है कुरान ऐसी किताब है आवाज आउंदी है अजमत की है आवाज आउंदी है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम राम किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन कुरान दी अजमत दा ऐलान हो रहा है एक और मौका अल्लाह फरमान देने इल्ला कुरान करीम फी किताब मकनून ला यमसू इल्लल किताब ऐसी किताब है जड़ी अल्लाह जुल जलाल दी तरफ लौहे महफूज दे विचो उतारी गई है ते रब्बुल आलमीन इस किताब दी अजमत और एदी तक एदी किबरियाई एदी बढ़ाई ते बुजुर्गी ते एदे शरफ दा ऐलान फरमा रहे ने अल्लाह फरमांदे ने ला यमसू इल्लल मुतहर कुरान पकड़न वास्ते भी बावजू होना जरूरी है ऐ अजमत है ऐ मौका कुरान मजीद दा और ऐ शान है जेड़ी अल्लाह ने मेरी ते तुहाडी शान उतारी मकसद
कादे वास्ते साड़ी रुश्दो हिदायत कादे वास्ते जहान वाले अनु डरान वास्ते तुसा कहना है दी दलील आवाज आंदी है तबारक अल्लाजी नज़ल अल फुरकान अला अब्देही लियाकून लिल आलमीन नज़ीरा। ए कुरान आया लोगों की जिंदगी बदलन दे वास्ते और इस वास्ते मेरे ते तुहाडे पीर मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि नबी पाक है इन्ना हाज़ल किताब ए किताब कुरान मजीद इन्नल्लाह यरफ़ु बिहाज़ल किताबी अक़वाम व यज़ऊ बिही आख़री। अल्लाह इस किताब की वजह तो लोगों नू इज्जत देंदे ने अल्लाह इस किताब की वजह तो कौमां नू उरूज देंदे ने अल्लाह इस किताब की वजह तो लोगों की दुनिया आखरत बेहतर फरमा देंदे ने ते जेड़ा कुरान दा मुनकर ओदी दुनिया भी बर्बाद ओदी आखरत भी बर्बाद। उतरन का मकसद सुभान अल्लाह लियाकून लिल आलमीन नज़ीरा ताकि लोग अपनी इस्लाह कर सकन ते माहौल कैसे सदके जाओ जिस माहौल दे विच कुरान पाक उतरिया। अल्लाह फरमांदे ने शाहरु रमजान अल्लाजी शाहरु रमजान अल्लाजी उन्जिला फील कुरान रमजान दा महीना ओ महीने जिदे विच कुरान उतरिया। आ लोगो जिवें सारे महीनों दे विच रमजान दा महीना अजमत वाला इवें सारिया किताबां दे विचों कुरान भी अजमत वाला ए माहौल है। अल्लाह केड़ी राती उतरिया फरमाया इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल कद्र कद्र वाली रात रातों हो लेकिन जेड़ी राती कुरान उतरिया वमा अदराका मा लैलतुल कद्र तुहानू की पता लैलतुल कदर की है रब्बा की है लैलतुल कदरी खैर मिन अल्फ शहर। ए रात नू कुरान दी वजह जेड़ा एक राती इबादत कर ले अल्लाह तरासियां साला नालो ज्यादा सवाब अता फरमा देंदे ने। ते मैं लंबियां चौड़ियां सूरतां दा तज़किरा ते नहीं करदा खाली कुरान पाक दी एक आयत बल्कि मुस्तकिल आयत भी नहीं सूरत नमल दे तनादुर दे विच आयत दा हिस्सा है ते वैसे मोमिनीन और मुस्लिमीन दे वास्ते बरकतां दा खजाना है हर सूरत दे शुरू दे विच पढ़ने हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरा कुरान। मैं ते खुदा दी कसमे बिस्मिल्ला दा तस्किरा करो ते वक्त मुक जाए महीने ते साल मुक जन बिस्मिल्ला दा तस्किरा नहीं मुकदा। वजह
मैं गुलव नहीं कर रहा, वजह की है। हजरत सैयदना अली अल मुर्तजा कहो रजी अल्लाह ताला रजी अल्लाह ताला हजरत अली रजी अल्लाह अन फरमांदे ने मैं जे सिर्फ बिस्मिल्लाह हिर रहमान रहीम दी तफसीर लिखा ते मेरियां किताबां 70 ऊंटां ते लदनियां पैन। कितनी अजमत है आमिना दिलाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने बिस्मिल्लाह पढ़िया करो अल्लाह दी बरकत दे नाल तुहाडे खाने ते रिजक दे विच बरकतां फरमा देंगे। अक्सर लोग एक शिकायत करते हैं जी खाने बड़ा ते भुख नहीं लथदी, रज नहीं हुंदा, बेबरकती जई है। आओ एदा एक नुस्खा है कीमिया मैं तुहानू रसूलुल्लाह दी जुबान तो सुना दिया। कहो सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। नबी पाक दे कोल भी कुछ लोग आए अजे साढ़े मुंडिया शुंडिया की भुख नहीं लेंदी, उन्हें आके एक गिला कीता हुजूर खाने बड़ा ते भुख नहीं लथदी। सुनो आमिना दे लाल फरमांदे ने जो खांदे हो ते पढ़ लिया करो बिस्मिल्लाह हिर रहमान रहीम बिस्मिल्लाही वाला बरकतिल्ला ए दुआवां ने खाना शुरू करन दिया। आका फरमांदे ने जेड़े खाने तो पहले बिस्मिल्ला पढ़ ले जाए अल्लाह उस खाने दे विच बरकत ही बरकत फरमा देंदे ने। और उस कौम ने एक्सपेरिमेंट किया, उहदे बाद उह लोग कहिंदे ने असीं बिस्मिल्ला पढ़ के रोटी खांदे ते अल्लाह थोड़े जे रिजक दे नाल ही सानू सिराब फरमा देंदे। रात दरवाजे बंद करने हैं ना अपने, एक अमल कर लिया करो। साढ़े अक्सर खवातीनों हजरात फोन ते मसला पूछते ने जी पैसे रखे ते पैसे चोरी हो गए, जेवर रखे ते जेवर चोरी हो गया। आओ तुहानू इहदा हल भी सोने मुहम्मद करीम की जुबान तो सुना दे सल्लल्लाहु अलैहि आमिना दे लाल फरमांदे ने रात जदो दरवाजा बंद कर दे हो ते बिस्मिल्ला पढ़ लिया करो। जेड़े दरवाजे बिस्मिल्ला पढ़ के बंद कीते जान मेरे पैगंबर ने गारंटी दिती अल्लाह जुल जलाल दी कसम उन्हां दरवाजिआं दे विचों शैतान गुजर ही नहीं सकदा। ते जेड़े पैसे ते जेवर बिस्मिल्ला पढ़ के रखे जान ईमान नाल दसो अल्लाह दे नाम दी बरकत दी वजह तो कोई चोर शैतान पै सकदा। आ एक आयत दी फजीलत जे पूरा कुरान अगे चलिए ए जो तरतीब साढ़े को मुसहफ उस्मानी नु किया जांदा है कुराने पाक इस सूरत दे विच एदी पहली सूरत है सूरतुल फातिहा। अजमत की है, आओ एक गिला होर अज तक ये देखे है कि मैनू मिलिया की है ते मैं महरूम का दे तो हां, ये नहीं सोचिया कि मैनू जो मेरे रब ने फरमाया सी मैं अमल कितना कीता है।
कि मेरिया सारिया ही दुआवां पूरिया हो जाए। क्यों जी? दुआ करो जेडे तुसी तशरीफ फरमाओ या जिथों तक देखे या सुनिया जा रहा है, दुआ साड़ियां तुहाड़ियां सारिया दीनी दुनियावी जरूरत पूरिया फरमा दे। अल्लाह किसे दा मोहताज ना फरमाई, गैर विल फरमा दे। जरूरत बड़िया, खुदा दी कसम बीविया तरसदियां ने कि खावंद सीधे मुंह खर्चा देने वास्ते भी तैयार नहीं। आओ एक हल मैं दसा, सूरत अल फातिहा, फिर कहांगा पूरा कुरान अपनी जगह ते। मैं पहले कुरान पाक दी एक आयत का तस्किरा कीता है, हुन कुरान पाक दी एक सूरत का तस्किरा करा। सही मुस्लिम दी रिवायत है, आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, अल्लाह ताला सूरत अल फातिहा दे मुतालिक इरशाद फरमांदे ने, कसम तो सलाता बैनी व बैना अबदी, मैं नमाज नू, अल्लाह फरमा रहे ने, मैं नमाज नू अपने ते अपने बंदे दे दरमियान तकसीम कर ले। सुभान अल्लाह, किवें तकसीम कीता? बंदा आ गया वुजू कर दे, खड़ा हो गया ते आंदे अलहम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन। इन्हें कुछ जुमले क्या ते रब पता की फरमांदे ने, ओ मेरे ओ फरिश्ते ओ हमदानी अबदी, आओ वेखो मेरा बंदा मेरी तारीफ आ कर दे। बंदा आंदे अर रहमान रहीम, ते अल्लाह फरमांदे ने असना अलैया अबदी, आओ वेखो मेरा बंदा मेरी शान बयान कर दे। असी पढ़ने आ मालिक यौमिद्दीन, ते रब फरमांदे ने मज्जादानी अबदी, वेखो मेरा बंदा मेरी बुजुर्गी पे आ बयान कर दे। परे लंघ गए सूरत अल फातिहा नमाज पढ़ दे आ, अज दे बाद ओ मेरे भाईओ ते मेरीओ बहनो इस नीयत दे नाल पढ़े आ जे कि मैं पढ़ता जाना मेरा रब मेरिया सुन के जवाब देता जाता है। फातिहा पढ़ता जा रहा है ते पढ़ दे इया का नाबदु व इया का नस्ताई, रब दी तारीफ कर दे तौसीफ कर दे अल्लाह दी बड़ाई बयान कर दे, ते मेरे आका फरमांदे ने इहदे बाद बंदा पढ़दा पढ़दा इह दिन सिरात अल मुस्तकीम सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम वैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इन्हें को कलमे जो पढ़ लेंदा ना ते अल्लाह पाक आवाज देंदे ने ओ मेरे आ बंदे आ, जो भी अता कर दिता ते जो मंगता जाएगा मैं सब कुछ ही अता करता जाऊंगा। ये अजमत की दी है, बोलो ए अल्लाह दा कलाम है। एक कायद दी फजीलत, एक सूरत दी फजीलत। अज काफिरां नू जुर्रत होई नौज बिल्ला इस कुरान पाक नू जलान दी, सोचिए किते वजह ते सबब मैं ते तुसी भी ते नहीं।
ਅਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਪਾਰਟ ਟਾਈਮ ਜੌਬ ਦਾ ਵੀ ਮਰਤਬਾ ਤੇ ਮੁਕਾਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੇ ਅਜੇ, ਅਸੀਂ ਇਤਨੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਇਸ ਕਿਤਾਬੇ ਲਾਰੈਬ ਨੂੰ। ਔਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਸੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਹੋਏ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਹੈ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਉਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰ ਘਰਾਨੇ ਨੇ ਨਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਫਤਾਰੀ ਕਰਵਾਈ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਸੇ ਕਮਰੇ ਚ, ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪੌਂਡ ਪਏ ਸਨ, ਯੂਕੇ ਦੀ ਕਰੰਸੀ ਇਹ ਪੌਂਡ। ਪੱਖਾ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਬਿਖਰਨ ਲੱਗ ਪਏ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਪੈਸੇ ਪਕੜ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਅਲਮਾਰੀ ਚ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਪਿਆ ਸੀ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਇਹ ਜਿਲਦ ਖੋਲਦਿਆਂ ਪਹਿਲੇ ਸਫ਼ੇ ਤੇ ਹੀ ਉਹ ਪੌਂਡ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੈਰ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨਾ ਯਾਦ ਨਾ ਰਿਹਾ, ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਘਰ ਟੁਰ ਗਏ। ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਵੇਖਿਆ ਪੌਂਡ ਗਾਇਬ ਨੇ, ਰਕਮ ਗਾਇਬ ਹੈ, ਤੇ ਨਾਂ ਕਿਹਦਾ ਲੱਗਣਾ ਸੀ? ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਉਹ ਸਾਡੀ ਹਿੱਟ ਲਿਸਟ 'ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਨਾਲੇ ਜੁਮੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ, ਨਾਲੇ ਨੁਕਸ ਲੱਭਣੇ ਆ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਨੁਕਸ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਨਾਲੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਤੇ ਨਾਲੇ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸ ਕੱਢ ਕੇ ਗੀਬਤ 'ਤੇ ਚੁਗਲੀ ਕਰਨੇ ਆ ਉਹਦੀ। ਹਾਫਿਜ਼ ਇਬਨ ਕਸੀਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੇ ਉਹ ਹਦੀਸ ਆਪਣੀ ਤਫਸੀਰ 'ਚ ਨਕਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਲਾਮਾ ਦੀ ਗੀਬਤ ਕਰਨਾ ਵੀ ਕਬੀਰਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੜਾ ਬੇਈਮਾਨ ਸੀ ਭਾਈ ਕਾਰੀ, ਨਾਲੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਪੈਸੇ ਵੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਡੇ। ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ, ਘਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚਲੋ ਕਾਰੀ ਹਰਾਂ ਦੀ ਫਿਰ ਇਫਤਾਰੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਗਲਾ ਸਾਲ ਆਇਆ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਆਇਆ, ਆ ਦੋ ਕੁ ਮਹੀਨੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਖੈਰੀ ਸੱਲਾ ਵੇਖਣਾ ਨਸੀਬ ਕਰ ਦੇ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇਫਤਾਰੀ ਤੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ, ਖਾਣਾ ਸ਼ਾਨਾ ਖਾਧਾ ਤੇ ਉਹ ਘਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਾਰੀ ਜੀ ਜੇ ਪੈਸੇ ਧੇਲੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਅਜੇ ਤੇ ਉਂਝ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ, ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਅਜੇ? ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਹੈਰਾਨ, ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮਿੰਬਰੋ ਮਹਿਰਾਬ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਰਸਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਖੁਦਦਾਰੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਗੈਬ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਅਸਬਾਬ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇਣ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਚੋਰੀ ਕਰਕੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਗਏ। ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ, ਓਫੋ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਅਲਮਾਰੀ 'ਚੋਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਤੇ ਫੜੋ। ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਫੜਿਆ, ਖੋਲਿਆ ਤੇ ਉਹ ਪੌਂਡ ਪੈਸੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਏ ਨੇ। ਸਮਝ ਆਈ ਜੇ? ਨਾਲੇ ਤੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸਾਲ ਨੂੰ ਸਾਲ ਚੜਾਏ ਉਹ ਬਦਨਸੀਬੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਫ਼ਾ ਖੋਲਣਾ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ, ਇਹਤਜਾਜ ਕਰਨੇ ਆ, ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਬਦਦੁਆ ਦੇਣਾ ਜੁਮੇ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਘੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਸਵੀਡਨ ਦੇ ਉਸ ਕਾਫਿਰ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਫਰਮਾ ਦੇਣ, ਅੱਲਾ ਨਾਰਵੇ ਤੇ ਬੈਲਜੀਅਮ ਦੇ ਕਾਫਿਰਾਂ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਫਰਮਾ ਦੇਣ। ਮੈਂ ਵੀ ਉਸੇ ਅਹਿਸਾਸ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਉਮਤ ਮੁਸਲਮਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸਵੀਡਨ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਬੇਹੁਰਮਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦਬਖਤੀ। ਔਰ ਸੋਚੀਏ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਇਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜਾ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਸਾਲ ਨੂੰ ਸਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਵਰਕਾ ਖੋਲਣਾ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਰੱਬ ਨੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਕੀਤੀ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਕਾਦੇ ਲਈ? ਸਾਡੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਲਈ। ਕਾਦੇ ਲਈ? ਸਾਡਾ ਮੁਕਾਮ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਲਈ। ਸੂਰਤੁਲ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਤੇ ਗੈਰ ਮਗਦੂਬੀ ਅਲੈਹਿਮ ਵਲਦ-ਦਾਲੀਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ
जो मंगे ही मैं वो भी अता कर देना, ते जो जो मंगदा जाएगा और रब दे दवारे ते बोलो थोड़ है ही, देर भी कोई नहीं, हनेर भी कोई नहीं, और मालिक ते आप आवाज दें देने, आजा मंग लें जो कुछ चाहना है, तेरा रब हाँ क्यों शर्माना है, दर गहरां दे क्यों जाना है, कौला इलाहा खाली हाथ आवे चोली पर देवां, मैं औलाद ते मालो जर देवां, तेरी मुश्किल कौला इलाहा। खाली कुरान पाक दी सूरत फातिहा पढ़ दे जाओ। मैं हदीस पाक सुनाई है के फातिहा जदों मुकम्मल हुंदी है, रब आंदे ने हुण जो दिल कर दई मंग मैं सारा कुछ ही अता करांगा। पहले मैं बिस्मिल्ला दी अजमत बयान कीती, फिर छोटी जी एक सूरत दी फजीलत बयान कीती। आओ अज जुमे दी मुनासबत दे नाल एक फजीलत होर अर्ज कर दे आं। सूरतुल कहफ पढ़ के आए हो, बोलो। स्वीडन वाले बड़े बदबख्त ने उन्हें कुरान पाक की बेहुरमती की, पोलैंड वाले बड़े बदबख्त ने कुरान पाक की तोहीन की। कदे खुद भी देखिए कि असी इस कुरान दे नाल कदों का मुहब्बत का इजहार किया होया। ए मीडिया का दौर है ना, ए मोबाइल हर जेब दे विच मौजूद ने। निकालिए जुमे ते बाद अपना अपना मोबाइल चेक कीजिए, ट्विटर एक दो मिनट पहले देखे है, व्हाट्सएप लास्ट सीन दो तीन मिनट पहले, मैसेंजर एक दो मिनट पहले, फेसबुक एक दो मिनट पहले वेखिए, ते कदी कुरान पाक दा लास्ट सीन भी चेक करे। आज मैं किसे दी तहकीर नहीं करदा, तनकीस नहीं करदा, तनकीद नहीं करदा, मैं ते ओ दर्द लेके तुहाडी खिदमत दे विच आया कि काफिर बेहुरमती करन वाजिबुल दे वरे। कदी अपनी किताब खोल के ना वेखिए ते दसो मैं ते तुसी अल्लाह दे दरबार च केड़ा मुंह लेके जावांगे। चेक कीजिए लास्ट सीन कदों दा कुरान पाक दा, कदों दा आखरी वेले कुरान पाक खोल के पढ़िया जे। हाय अज जुमे जे पढ़ाए होते बाराकल्ला, ते जे नहीं पढ़ी ते सूरतुल कहफ पढ़ ले आज, ते हर जुमे बीबियो ते भाइयो पढ़िया करो। मेरे पैगंबर ने फरमाया है जड़ा जुमे वाले दिन सूरह कहफ पढ़ लेंदा अल्लाह अठ दिन ओदे वास्ते नूर ही नूर फरमा देंदे। नूर दी समझ नहीं आई, रोशनी नूर फहमो फरासत, पता जेदा मतलब की है। जुमे वाले दिन सूरह कहफ पढ़ लिया करो, सारा हफ्ता सौ परेशानियां मुसीबतां सानू तुहानू आउंदियां रहिंदियां ने, सौ जिंदगी च फैसले करने पै जांदे ने, बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन किसे वेले साड़ी जिंदगी च बन जांदी है। इहदा मतलब है जे जुमे वाले दिन सूरह कहफ पढ़ी होगी आउंदे जुमे तक जिथे मैनू तेनू फैसला करना पेगा अल्लाह नूर ते रोशनी नसीब फरमा के अच्छा फैसला करन दी तौफीक अता फरमा दे। ऐ मतलब जी अठ दिन नूर दा, जुमे तो लैके अगले जुमे तक नूर ही नूर हो जांदा। सुबहान अल्लाह, सुबहान, नहीं समझे। आमिना दे लाल अलैहि सलाम फरमांदे ने एक सूरत होर ओदा भी तस्किरा कर दे आ। इथों जाना है
कबरी पैना ते दुआ करया करो हां कि अल्लाह कबर दियां मंजिलां सौखियां फरमा दे, अल्लाह सानू ते साडे मापियां दे वास्ते अगली मंजिल आसान फरमा दे। मेरे भाई डॉक्टर अली साहब दे वालदे मोहतरम परसों फौत होए ने, दुआ करो बुजुर्गां दियां मंजिलां अल्लाह आसान फरमा दे। साडे जितने कबरां च चले गए अल्लाह उन्हां दियां मंजिलां आसान फरमा दे। ते दुआ करया कर लो कि अल्लाह साडे तुहाडे वास्ते भी कबर दे मरहले आसान फरमा दे। फिक्र करो, मैं तो कहा करना ये ना समझिया कर, होरे बुढ़ा होने किन्नी कु जिंदगी में अजे गुजारनी है। ये सोचिया कर कि जेड़ा कफन मैं ते तू पहनने, हो सकता किसे मिल दे वेचो कपड़ा बन गया होए। जेड़िया सलेबा मेरी तेरी कबर ते पहनिया ने, हो सकता वो बन गई होन। जेड़िया इट्टा साड़ी कबर दे विच लगनिया ने, ये तो सवर रखिया करो कि हो रहे किसे पठे ते इट्टा बनिया पईयां होन। आमिना दे लाल अलैहि सलाम फरमांदे ने कुरान पाक दी ती आयतां वाली एक सूरह मुबारक है जिन्हों सूरह मुल्क कहा जांदा, तबारक अल्लाजी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्ले शैइन कदीर, अल्लाजी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोगो रोज रात नूं कुरान पाक दी तीयां आयतां वाली सूरत पढ़ लिया करो। सूरह मुल्क मेरे ओ भाइयो ते मेरी ओ बेटी ओ बहनो पढ़ लिया करो। अल्लाह करीम इस सूरह मुल्क दियां बरकतां की अता फरमानगे। कबर दे विच मैं ते तू चले जावांगे, मैं हदीस पाक दे विच पढ़िया है मेरे पैगंबर अलैहि सलाम ने फरमाया। सूरह मुल्क पढ़न वाला बंदा कबर दे विच हुंदा है, कबर दा अज़ाब आउंदा है। सज्जो खब्बेओ अगो पिछो सूरह मुल्क रुकावट बन के खड़ी हो जाती है। अफसोस ये है मैच दे दिनां दे विच तुसी वेखो दुनिया पागल होई चाह वाले खोखियां ते पंज पंज सत सत घंटे खड़े रह के मैच वेख सकते ने, पंज सत मिनट लगा के सूरह मुल्क पढ़नी नसीब नहीं है। काफिर बड़े बदबख्त जिन्ना मेरा कुरान जलाया, लेकिन जेड़ी कंड मैं ते तू कुरान पाक नु दिती है, दसो एदा एहतिसाब कौन करेगा। अल्लाह ए होंट मैनू पढ़ दे रहा, ए होंट अल्लाह मेरी तिलावत कर दे रहा। अरशा वाले आ जेड़ा मेरी तिलावत करदा रहा मैनू वारा नहीं खांदा, इनू कबर दा अजाब होवे। ननानवे मावां तो ज्यादा प्यार करन वाले आ तेनू किवें वारा खांदा। हदीस पाक दे विच लिखे है मेरे पैगंबर अली सलाम फरमांदे ने सूरह मुल्क पढ़न दी वजह तो अल्लाह पाक इस बंदे नू कबर दे अजाब तो महफूज फरमा लैंदे ने। अल्लाह अल्लाह अजमत वाला कुरान ते एजो किताब अजमत वाली। अलमिया ये है कि काफिर ते एदी अजमत तो नाश ना, असी मुसलमान होके महीनिया दे महीने वरियां दे वरे कदे कुरान पाक दी तिलावत नहीं कीती। दुआ करो कि अल्लाह पाक सानू कुरान पाक दी आदत पा दे। ए दुआ करया करो एक वरका एक सफा रुबा पढ़ो, निसफ पढ़ो, सलासा पढ़ो, एक लेकिन आदत बना लो। रब्बे काबा दी कसम कुरान पढ़न वाली आदत सीधी रब दे जन्नत दे विच लेके जाएगी। कयामत दा दिन होएगा। मैं हुने जुमे तो पहले एक हदीस पाक पढ़ रहा सा,
कयामत दा दिन होएगा। अल माहिरु बिल कुरान, कुरान पाक नल प्यार करन वाले, एदी फहमो फरासत नू समझन वाले, एदा तर्जुमा तफसीर पढ़न वाले, इनू तजवीद दे नाल, तरतील दे नाल, तरतीब दे नाल, किरात दे नाल सबाए अशरा पढ़दा है, किते तजवीद पढ़दा है, किते अपना तलफुज ठीक करन दी कोशिश करदा है। मेरे पैगंबर ने फरमाया, जेड़े जेड़े अंदाज दे नाल भी कुरान पाक दे नाल मुनसलिक होवोगे, कियामत वाले दिन अल्लाह पाक कुरान पाक पढ़न वालियां नू अपने इज्जत वाले फरिश्तियां दा साथ नसीब फरमा देंगे। किसे अंदाज दे नाल भी मुनसलिक। मैं अक्सर तुहानूं बड़े कब्रस्तान दा एक वाकया भी सुनाया करना, ते बार बार इस वास्ते सुनाना कि किते साढ़े दिल दी दुनिया बदले। ए शहर बड़ा कब्रस्तान है ना, इथों दा गोरकन सी नूर मुहम्मद, फौत हो गया। वो कहिंदा कि रात दे वक्त ना मेरे कोल कुछ लोग आए थे, कहन लगे साडे मोहल्ले दा एक शदाई मजनू जिहा मजजूब जिहा एक नौजवान फौत हो गया है, ते मातड़ गरीब ने महल्ले वालियां मिलजुल के कफन दे पैसे इकट्ठे करके कफन लिआंदा है, ते तुसी इंज करो कि कबर दी खुदाई दे पैसे ना लवो, अल्लाह दी रिजा वास्ते उहदी कबर कढ के उहनूं दफन कर दिओ। बाबा नूर मोहम्मद क्या कर दे कि मैं अल्लाह दी रिजा वास्ते दफन कर दिता। दूजे तीजे दिन मैं कबरां दा चक्कर लगा रहा, ते उस कबर दे करीब तो गुजरिया, ते उहदी मिट्टी दे विचों जन्नत दी खुशबू आए पई। जन्नत दा लफ्ज मैं इस वास्ते बोले है कि ऐसी खुशबू आई जिहड़ी दुनिया दी खुशबू नहीं। मैं उस नौजवान का पता अता पुछदा, उहदे घर टुर गया। मैं क्या थोड़े लड़के का किहड़ा अमल सी, तुसी ते कहिंदे सो बड़े मातड़ा गरीब हाँ, आखिर वह किहड़ा उहदा मुकाम सी कि अज उहदी कबर की मिट्टी के विचों भी खुशबूआं आ रही ने। घर वाले कहन लगे शदाई सी, मजजूब सी, दीवाना सी, पागल सी, होश आवास नहीं सन। एक आदत सी, रोज सुबह उठदा हाथ मुंह धोंदा, ते इंज करके अल्लाह दा कुरान खोल के बह जांदा, पहली सतर ते उंगली फेरदा, दूसरी तीसरी, एक सफे दियां 16 लाइना जदों मुकम्मल हुंदियां, इंज करके आसमान वाले दी तरफे तकदे, ते आंदा रब्बा मैनू नहीं पता है की लिखे है, पर जो भी लिखे है हक ते सच लिखे आए। अल्लाह है ते तेरा कलाम है, ते रब्बा मैं तेरे कलाम नू सच मन्ना वा। ते उस शिदाई आदमी दा कुरान पाक दे नाल इस प्यार दा रब ने मुल पाया कि दफन दुनिया दे विच हो है, उहदी कबर दी मिट्टी दे विचों जन्नत दियां खुशबूआं आ रहियां ने। जुड़ जाओ कुरान पाक दे नाल, दे बाद किसे होर बदबख्त काफिर नूं कुरान जलाम दी जुर्रत पेश आए। जुड़ जाओ कुरान दे नाल, ताल्लुक मजबूत कर लो। अल्लाह अल्लाह ऐसी कामिल व अकमल किताब, ऐसी जमील व अजमल किताब, और ऐसी लारैब किताब है, सुभान अल्लाह। हदीस पाक दे विच आउंदा है कयामत वाला दिन होएगा, हर बंदा ही परेशान है,
हर बंदे नू नफसो नफसी अपना अपना फिकर पे आए। एक बंदा वेखेगा इंज रब दे नाल खलोता हस हस के गल्लां पे आ करदा ए। बाबा जी मुहम्मद हुसैन अल्लाह तुहाडी कबर ते करोड़ा रहमता फरमान फरमाया कर दे वेखो नी वेखो सईयो एक अरबी जवान नी हस हस गल्लां करदा नाल रहमान नी नाले पिया दसदा अपना पता निशान नी कन ला के सुनिए केड़ा ए माहिया आ चिट्ठी आसमानी अहमद सरवर नो आईया। जदों सारे छड़ जानगे पैना पाई भी छड़ जानगे यार दोस्त भी छड़ जानगे। एक नौजवान खड़ा आंदा अल्लाह इनू माफ कर दे अल्लाह मैं सिफारिश करना अल्लाह इनू माफ कर दे। आका फरमांदे ने बंदा परेशान होएगा कि जदो मेरे मापे मेरे रिश्तेदार ते आल औलाद मैनू छड़ गई ये कौन है बोलो ये कौन है। अल्लाह अज जदो ये कौन है ते रब फरमान गे ये कुरान है बोलो ए एक कुरान है। तो दुनिया दे विच कुरान पढ़दा रहा भी मुल पा दिता कयामत वाले दिन भी अल्लाह रिवार्ड नसीब फरमा के कुरान पढ़ने वाले नु जन्नत नसीब फरमा देंगे। आखिर ते दुनिया ए कुफर ते ओ बदबख्त जेड़े किताबे लरैब और किताबे मुबीन ते कुरान मजीद नू जलान दे बेहुरमती दे मुर्तकिब ने अल्लाह शाम तो पहले उन्हां दा बेड़ा गरक फरमा दे अल्लाह उन्हां नू तबाह बर्बाद फरमा दे उन्हां दे घरां नू उन्हां दीआं कबरां बना दे। लेकिन दूजी दुआ करांगा अल्लाह जेड़े तेरे मनन वाले तेरे कुरान दे नालों टुट चुके ने अल्लाह सानू कुरान पाक दे नाल अपना टुटा ताल्लुक बहाल करने दी तौफीक नसीब।